गाइज एक डील आ रखी है 15 प्रो 256 GB डुअल फिजिकल सिम के साथ होने वाली है। देख लो, ब्रांड न्यू कंडीशन में होगी, एक भी स्क्रैच कुछ भी नहीं है। ये देखो, ठीक है, 2 सिम लगा सकते हो। आज तक ना फ़ोन खुला है ना कुछ है। और आपका 85 बैटरी हेल्थ होने वाला है, एक बार आप चेक कर लो। ठीक है, ये रहा बैटरी हेल्थ, 85 बैटरी हेल्थ है और 980 आपका साइकिल होने वाला है। ये देखो, जिसको चाहिए आप DM कर सकते हो।